अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। Dear viewers, today the new thing we are going to learn here, काफ की आवाज आए और आप उसकी कभी इंग्लिश लिखते हैं के और कभी लिखते हैं सी के। क्वेश्चन है, कब के लिखते हैं, कब सी के लिखते हैं। जब के से पहले काफ की आवाज से पहले दो वावल आ जाए, या कोई वावल ना हो, तो सिर्फ के लगाते हैं। लुक, चूंकि दो वावल आ गए थे इसलिए के लगा। ब्रेक, चूंकि दो वावल आ गए थे इसलिए के लगा। बुक, चूंकि दो वावल आ गए थे इसलिए के लगा। बैंक, कोई वावल नहीं आया था इसलिए के लगा। जब काफ की आवाज से पहले एक वावल लगाए, एक वावल आए तो सी के लगाते हैं। जैसे पिक, एक वावल आया सी के लगेगा। जैसे टक, एक वावल आया सी के लगेगा। जैसे प्लक, एक वावल आया सी के लगेगा। जैसे लैक, एक वावल आया सी के लगेगा। अगर काफ की आवाज से पहले यानी के लगाने से पहले दो वावल आए या कोई वावल ना आए तो फिर के ही लगेगा, और अगर एक वावल आ जाए तो फिर काफ की अंग्रेजी सी के लगेगी। थैंक यू वेरी मच। लर्न एंड देन टीच।